हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज फिर मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो लेके क्या क्या होता है कि यार हम वाइपर जो चलाते हैं गाड़ी के अंदर, तो कई बार क्या आता है कि आवाज़ें करने लग जाते हैं वाइपर। तो मेरे साथ भी ये प्रॉब्लम आ रही है, वाइपर आवाज़ कर रहा है मेरा राइट साइड वाला। तो देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, उसका क्या सोल्यूशन निकलता है। देखो, पहले मैं आवाज़ दिखा दूँ आप लोगों को कि कैसी आ रही है। ये राइट साइड से चूं चूं की आवाज़ आती है कभी कभी। तो यही देखते हैं आज अभी खोल के कि क्या आवाज़ आ रही है यार ये, और क्या इसका सल्यूशन होगा। तो वही देखते हैं यार खोल के अभी। तो भाई जो प्रॉब्लम है ये इसके लिंकेज रोड के अंदर है, यहाँ से आवाज़ नहीं आई है। तो अभी इसको लिंकेज रोड ओपन करना पड़ेगा। उसके लिए पहले ये वाइपर हटा लेने हैं। सबसे पहले ये कैप जो है ये हटेंगी इसकी दोनों, और उसके बाद ये आप लोगों को 12 नंबर की ये जो बोल्ट हैं ये खोलने हैं। ये मेरे पास जो है गोटी है 12 नंबर की, ये इसके साथ जो है खोल लेते हैं। अभी मैं अकेला ही काम कर रहा हूँ यार, इसको खोल के मैं फिर आप लोगों को दिखाता हूँ। ये भी ओपन होगा, ये जो ब्लैक पार्ट है ये सारा का सारा खुलेगा बोनट खोल के, और ये वाइपर भी निकलेंगे। पहले मैं खोल लेता हूँ फिर आप लोगों को दिखाता हूँ कि लिंकेज रोड कैसे निकालनी है। वाइपर जो है भाई अपने निकल चुके हैं, और अभी ये देखो 10 नंबर के 2 बोल्ट ये वाले हैं, और 10 नंबर के 2 बोल्ट ये वाले हैं, प्लस ये हमारी मोटर के 3 नट ये खोलेंगे। और ये जो अंदर लिंकेज रोड हैं ये वाली, इधर से दिख नहीं पा रही है, ये देखो ये अंदर रोड है, ये बाहर निकल आएगी। इसके अंदर यहाँ ग्रीसिंग का कुछ प्रॉब्लम होगा, ग्रीसिंग करते हैं, सर्विसिंग करते हैं इसको साफ़ करके, और अभी निकालते हैं फिर दिखाता हूँ मैं आपको बाहर निकाल के यार इसको। तो भाई ये देखो इसमें रस्ट लगा हुआ है यहाँ पे भी, और वो राइट साइड है इसकी, और ये जो है ये लेफ़्ट साइड है। लेफ़्ट साइड में तो वैसे इसमें भी रस्ट है, उसमें ज़्यादा है। बस ये यहाँ से खोल के इनको ग्रीसिंग करना है, और देखते हैं कैसे होगा भाई। अभी लेके चलते हैं अंदर इसको, और उसके बाद करते हैं ग्रीस। तो भाई ये देखो इसमें से मैंने ऊपर ये वॉशर और एक ये वायर होती है ऊपर इसमें जिसको लॉक बोला जाता है, तो ये इसके अंदर से निकाला है। और ये शाफ्ट में देखो कितना सारा जगह ये ऐसे लगा हुआ था, और मैंने एक बार खोला है। देखो मैंने वैसे दिखाने के लिए आप लोगों को दिखा किया है दोबारा फिट, निकालता हूँ मैं दोबारा। तो ये देखो भाई कितना रस्ट है इसकी रोड के ऊपर। ऐसे अभी एक खोला है, अभी दूसरे को खोलने के लिए मैंने ऑयल लगा रखा है, यहाँ पे डीज़ल डाल रखा है। उसके बाद अब इस दूसरे वाले को भी खोलते हैं, फिर करते हैं इसको साफ़ और करते हैं ग्रीसिंग। तो भाई दूसरे वाले में भी यही हाल निकला है, देखो दोनों के अंदर कितना सारा रस्ट लगा हुआ है, इसी वजह से ही ये आवाज़ कर रहा था। तो अभी करते हैं इसको साफ़ और करते हैं इनको ग्रीसिंग। भाई लिंकेज रोड अपनी साफ़ हो चुकी है, देखो रेगमार से जितनी हो सकती थी वो मैंने कर दी है। और ये इसके जो है टोटली लिंकेज रोड के जितने भी पार्ट्स हैं, और वाशल जो है अभी नीचे की जो वाशल है यार, ये 2 वाशल एक तरफ की जो सही निकली है, बाकी बिल्कुल ख़त्म हो चुकी हैं वाशल। तो उसके लिए एक प्लास्टिक की वॉशल मेरे पास ये पड़ी हुई थी, वो बना के मैंने यहाँ पे डाल दिया। और अभी करते हैं इसको ग्रीस, और फिर जो है इसको करते हैं यार फिट। ग्रीस मैं ये जो है सिंथेटिक ग्रीस यूज़ करता हूँ, ये प्रॉपरली इस तरीके से लग जाएगा भाई। चलो ग्रीस करके अभी इसको, उसके बाद करता हूँ इसको फिट, फिर आपको लगा के दिखाता हूँ। तो भाई अपना वाइपर लग चुके हैं, और अभी मैं आप लोगों को चला के दिखाता हूँ। अभी देखो अभी कोई आवाज़ नहीं है, जैसे मैंने सूखा ही वाइपर चलाया, तो अभी अपने वाइपर में कोई आवाज़ नहीं आ रही है, ये देखो। तो इस तरीके से आप लोग भी अपना जो वाइपर है वो घर पे ही ओके कर सकते हैं। कोई ज़रूरत नहीं है आपको लिंकेज रोड या वाइपर चेंज करवाने की। वाइपर तो चलो, वाइपर का तो अलग मैटर है कि वाइपर बाय चांस मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ।
देखो वाइपर बाई चांस यहाँ से ये टूट जाते हैं, ये जो कन्नी है इसकी रबड़ है ये ख़राब हो जाती है, तो तब तो आपको वाइपर्स ही चेंज करने पड़ेंगे। तो लिंकेज रोड के मामले में मैं बोल रहा हूँ कि अगर जो आपकी लिंकेज रोड जो है वो जाम हो जाती हैं, तो आप इस तरीके से वो ओपन कर सकते हो, खोल सकते हो घर पे ही और ठीक कर सकते हो। मिलते भाई किसी और नई वीडियो नई किसी और नए कंटेंट पे, तब तक के लिए ओके बाय। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना भाइयों। चलो तब तक के लिए ओके बाय।